तो भाई मैं आपको एक बहुत ही अच्छा नुस्खा बताता हूँ। डिलीवरी के समय आपकी फीमेल को ज़्यादा पेन नहीं होगा और बच्चे आराम से हो जाएंगे। तो हफ्ते भर पहले से अपनी फीमेल को, जब डिलीवरी का टाइम हो उसका हफ्ते भर पहले से घी खिलाना है आपको दिन में 2 बार, या आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में दिन में दे सकते हैं। घी खिलाइए, उससे आपके फीमेल के पपीज़ जल्दी से निकल जाएंगी, ज़्यादा आपकी फीमेल को पेन भी नहीं होगा और बच्चे भी ठीक से निकल आएंगे। जो स्टक हो जाते हैं ना, जो प्रॉब्लम आती है वो आपकी फीमेल में नहीं होगी, बच्चों में।